चला पहले लो। आप नींबू लगाओ। लगाना है। चारों टायर पे लगा दो। चारों टायर पे। हाँ नहीं सुनो। नौ सबसे पीछे वाले टायर में लगाना, आगे साइड लगाना, ठीक है? दो सबसे पीछे लगा देना। आगे साइड लगाना, एक इधर एक उधर। मतलब एक इस साइड लगाना, एक उस साइड लगाना, पीछे वाले। यहाँ नींबू रखे जा रहे हैं। पंडित जी ने बोल दिया है कि यहाँ पर नींबू रखने के लिए। आपको इनको गोद में लेना पड़ेगा, ठीक है? ये इसका चक्कर लगाना पड़ेगा, हाथ से लेना पड़ेगा इसको। आप ये हाथ लगा दो, हाथ लगा दो ना। फोटो भी लेकर है। नन्नू तू इधर है। नन्नू यही खड़ा रहा। नन्नू इधर, तू इधर खड़ा रहा।